सारे साथियों को नमस्कार आज हम सीखने जा रहे हैं पासा का तीजा पार्ट है यानी पासा का पार्ट चल रहा है सी दो पार्ट कंप्लीट कर ले पेगा तीजा पार्ट है पासा का पासा न। पासा तीन आधार पर बंटा जमें तीन आधार में पहला भौतिक आधार ते दूसरा अच्छा भौतिक आधार वो पेल पढ़ चुके हैं तो अगर बात करते हैं दूजा है मानसिक आधार ते मनोजैविक आधार ये दूजा है ऐसे वाले गल करांगे सी कि मानसिक आधार ते मनोजैविक आधार ऐसे वाले की क्या है कि पाशा सिखन संबंधी दूजा आधार कैडा है मानसिक आधार है दूजा यानी पाशा सिखन का दूजा आधार है ਮਾਨਸਿਕ ਆਧਾਰ ਪਹਿਲਾ ਹੈ ਬਾਉਤਿਕ ਆਧਾਰ ਤੇ ਦੂਜਾ ਹੈ ਮਾਨਸਿਕ ਆਧਾਰ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਮਨੋਜੈਵਿਕ ਆਧਾਰ ਤੇ ਪਾਚ ਸਿਕੜ ਸਮੱਤੀ ਦੂਜਾ ਆਧਾਰ ਹੈਗਾ ਮਾਨਸਿਕ ਆਧਾਰ ਤੇ ਸਾਡੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਭਾਵ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਭਾਵ ਵਿਚਾਰ ਤੇ ਮਨੋਭਾਵ ਤੇ ਮਾਨਸਿਕ ਆਧਾਰ ਦੇ ਮੂਲ ਆਧਾਰ ਬਣਦੇ ਹਨ

समाजी का आधार है कि क्या है कि पासाई मनुष्य समाज विच विचरता है पासाई मनुष्य समाज विच विचरता है ते गलबात कर रहे हो उसको मनुष्य की लोड पहनती है ये समाज विच मनुष्य अंदा है ते लोग गल करने मात्रे दूसरे मनुष्य की लोड पहनती है लोड पहनती है जो इस समाज का निर्माण करती है यानी जो इस समाज का क्या करती है निर्माण करती है तो सामाजिक आधार का प्रधान आधार की है मनुष्य है सामाजिक आधार का मुख्य आधार की मनुष्य है मनुष्य को मनुष्य है कि समाज में मनुष्य रहता है या उससे गलबात करता है तो वो ना रुकती है पहला स्थान दिया जाता है मनुष्य को तो सामाजिक आधार के पहला स्थान के मनुष्य है मनुष्य को मनुष्य है तो असली पढ़ाई से सामाजिक मानसिक आधार के मनोजैविक आधार पर है एच एंड सी का कि भाषा शिक्षण संबंधी दूसरा आधार कौन केड़ा है यानी मानसिक आधार है ते साडे मन विच पैदा होने वाले भाव विचार मनोभाव ते मानसिक आधार के मूल आधार बनते हैं दूसरी बार क्या से सामाजिक आधार ते भाषाई रूप सामाजिक विच है कि गल बात करने लिए उस दूसरे मनुख की नोड़ पड़ती है जब इस समाज का निर्माण

अब पहली भाषा बनती है विद्यालय का पहली भाषा की है बच्चे की पहली भाषा होती है रोना ते उच्चारित भाषा दे तिन मुख अंग हैं उच्चारित भाषा दे तिन मुख अंग हैं तिन मुख अंग हैं ये आपका ध्यान रखना है हां आगे है मुख्य बिंदु है अपने को कि बच्चे की पहली भाषा होती है रोना पहला बच्चा रोंदा है जन्म लेता का रोंदा ते

तैनाग में नहीं ना ये उचारित भाषा दे है और मनुष्य भाषा दे आगे की है जे प्रश्न पूछा जावे कि मनुष्य भाषा के तैन मुख अंग केड़े केड़े हैं तो एक तो है का तुनी तो दूसरा सवत तीजा अर्थ ये दोता को मिलने हैं के नाम तुनी सवत तुनी ऐसा अर्थ है का ये अर्थ है का अर्थ अर्थ है ये तो वाक है अर्थ है यानी ये तो उचारित भाषा का आ गया वाक ये आ गया मनुष्य भाषा का सिद्धांत तो तेरा आ गया अपने हाँ आ गया अर्थ ये दी जाने में दिया है आगे पासा दे आवाज जामी दे तेन साधन है पासा दे आवाज जामी दे कितने मुख साधन है तेन साधन है एक कथन है का एक अगर का तो एक हो बंदा संकेत क्या कथन मतलब जो कहना है बंदा अपना वो कथन लिखते जब लिखता और लिखते पासा

सत्य से फ्रीडम मिल है ये इंपॉर्टेंट है पासा का पहला कवि কেڑا ہے पासा का इंपॉर्टेंट हैगा पासा का पहला कवि पासा का पहला कवि কেڑا ہے बाबा से कवि है बाबा सेठ फरेन बाबा सेठ परी यह का पासा का पहला कवि के नो मन्ना गया है तो सेठ परी को मन्ना गया आगे है पंजाबी पासा दी बोलियां पंजाबी पासा दी बोलियां दो प्रकार की है कि पंजाबी पासा दी बोलियां दो प्रकार की क्या है पहले है पूर्वी पंजाब से बोली जाने वाली बोलियां पूर्वी पंजाब तो दूसरी है कि पश्चिमी पंजाब एक पूर्वी पंजाब एक पश्चिमी पंजाब पूर्वी पंजाब जिकरी पासा बोली जाती है पूर्वी पंजाब के माजी, मलवई ते दुआदी, दुआती दुआ ते पुआती ये चार भाषा पूर्वी पंजाब से बोली जाती है केड़ी है माजी, मलवई दुआदी, ते पुआती ये चार पश्चिमी पंजाब से मलवई ते पसे मलवई से पसेरी दो भाषा बोली जाती है केड़ी पश्चिमी पंजाब की मतलब मुल्तानी सॉरी मुल्तानी ते पसे कैडी मुल्तान ये ध्यान रखना है मुल्तानी मुल्तानी कितने बोली जाती है पश्चिमी पंजाब से कितने यानी पश्चिमी पंजाब से कैडी भाषा बोली जाती है मुल्तानी पश्चिमी पंजाब पश्चिमी पंजाब से कैडी एकता होती है मुल्तानी कैडी मुल्तानी ते दूसरी कैडी है पसे पसे ये तो भाषा है कि मुल्तानी ते पसे ये पश्चिमी पंजाब से ते पूर्वी पंजाब से एक माजी एक है कि मलवाई ते एक दुआ दुआती एक पुआती दुआती दे पुआती ये चार भाषा पूर्वी पंजाब से बोली जाती है दो पश्चिमी पंजाब से बोली जाती है माजी जी कर करते हैं माजी माजी पहली है कि माजी माजी पंजाबी की उपभाषा लाहौर माजी तिथि बोली जाती है लाहौर अमृतसर लाहौर अमृतसर गुरदासपुर, जीना में बोली जाती है ये पंजाबी की साहित्यिक शक्तिशाली या केंद्र ये भाषा पंजाबी है ये आप ध्यान रखना है कि माजी तिथि कहते बोली जाती है माजी बोली जाती है लाहौर यानी पंजाबी जी ये उपभाषा है माजी ये उपभाषा है ये बोली जाती है लाहौर बोली जाती है लाहौर से पाकिस्तान से ते अमृतसर पंजाब से ते गुरदासपुर पंजाब जिला में बोली जाती है ये पंजाबी दी साहित्य टकसाली ते केंद्रीय भाषा हुंदी है ये ध्यान रखना आगे है कि मलवई मलवई किथे बोली जाती है ये उपभाषा है ते सारीया है जो उपभाषा ते मलवई उपभाषा बठिंडा फिरोजपुर आभोर मरोड फाथिल का श्री ते हनुमानगढ़ गंगानगर भाषा बोली है तो मनमई बोली हैुरदासपुर जिला भाषा बोली है तो माझी बोली जाती है हम गल करते हैं दुआबी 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 यह बोली व्यासुज के हिस्से बोली जाती है केरी दुआबी दुआबी व्यास से दो सतलज नदी है एक व्यास नदी है एक सतलज नदी है दो नदियां है इन्हें विचारण ऐसी केरी बसा बोली जाती है दुआबी बोली जाती है एक बोली व्यास और सतलज के विचारण ऐसी बोली जाती है ए जलंतर ते कपूर थला ते उसारपुर उसारपु तो बाल नवा सहेब ते सहेर उप यानी शहीद उद्धव सिंह शहीद केड़ा उद्धव सिंह ते नगर विच बोली जाती है यानी उद्धव सिंह नगर है भी बोली जाती है ते नवा भी बोली जाती है ते उसारपुर भी बोली जाती है कपूरथला भी बोली जाती है ते जत्थल जलंधर भी बोली जाती है केड़ी दुआ भी और कर गल करते हैं पुआदी पुआदी भाषा कितने बोली जाती है ये बोली पुआदी पंजाब ते हरियाणा ते राजस्थान की भाषा का मेल है कि भाषा का कि पंजाब हरियाणा ते राजस्थान की भाषा का मेल है राजस्थान से जी पंजाबी बोली जाती है हरियाणा से पंजाबी बोली जाती है पंजाब की पंजाबी बोली है तीनों पंजाबी भाषा का तीनों राज्य का मेल है गुवाहाटी ते राजस्थान की भाषा का मेल है भाषा संगरूर जिला संगरूर जीद हरियाणा तिसि सादा कुछ भाग ते पटियाला का कुछ भाग इथे पटियाला का कुछ भाग तिसि सादा कुछ भाग विच कुछ भाग विच बोली जाती है ये आपण ध्यान रखना है आगे है इंपॉर्टेंट कल है कि अगर साहित्यक भाषा पूछी जाए कि साहित्यक भाषा केड़ी है पंजाबी तो माजी है साहित्यक भाषा है कि माजी ते उपबोली पूछे

ਤੇ ਦੂਜਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਮਾਨਸਿਕ ਆਧਾਰ ਯੰਗਲੂ ਦੇ ਵੀ ਤਾਂ ਰਾਖੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਾਇਸ ਪੜ ਚੁਕੇ ਤੀਜਾ ਹੈਗਾ ਸਮਾਜਿਕ ਦਾ ਸਮਾਜਿਕ ਆਧਾਰ ਵਾਇਸ ਪੜ ਚੁਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚੇ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਬਾਸਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਰੋਣਾ ਉਚਾਰਿਤ ਬਾਸਾ ਦੇ ਤਿੰਨ ਅੰਗ ਮੰਨੇ ਗਏ ਤੁਨੀ ਸਬਦ ਦੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਮਨੁੱਖ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਮੁੱਖ ਤੰਨਾ ਤੁਨੀ ਸਬਦ ਦੇ ਅਰਥ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਿੰਨ ਮਾਧਮਾਂ ਦੀ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕਥਨ ਦੇਖਿਤ ਹੱਤਸਕੀਤ ਹੈ

मेरे ख्याल का ये बात है संगरूर जींद सिरसा का कुछ भाग में पटियाले में कुछ भाग में चीज बोली जाती है साहित्य की भाषा है कि पंजाबी अपने माजी तो उपभाषा है माजी बन गई दुआ भी के पुआ दी तो ताकि तुष्य इस क्लास में देखने लगे थोड़ा बहुत बहुत धन्यवाद ये बड़े रहे अपने दिशा पब्लिक स्कूल यूट्यूब चैनल से रोजाना भाषा का टॉपिक चल रहा अपना तुम देखो आराम ते असी अगले क्लास में चार नंबर पार्ट में कल मिलेंगे तक जय